आज मैंने बनाई है मक्के के पकौड़े। यहाँ पे परसों जब मार्केट गई थी तो हम लेके आए थे मक्के। थोड़े से भुन के खा लिए थे पर वो जल्दी से सूख जाते हैं, उतने नहीं रहते हैं सॉफ्ट। तो मैंने सोचा कि उसके मैं बना लूँ यहाँ पर पकौड़ियाँ, जिससे कि वो बर्बाद भी ना हो। तो यहाँ पर मैं बना रही हूँ पकौड़ी। तो चलिए इसकी रेसिपी आपके साथ शेयर करती हूँ। और उस दिन मेरी पड़ोसी जो आसाम के हैं, उन्होंने मेरे को प्लेट दिया था बिहू के लिए, तो वो प्लेट भी मुझे लौटानी है। तो पकौड़ियाँ बना के लौटाते हैं उनकी प्लेट को। नमस्ते, मेरा नाम है निर्मला और स्वागत है आपका मेरे चैनल में, निर्मला कठायत में। तो आज की रेसिपी है मक्के के पकौड़ियाँ। तो चलिए ये रेसिपी स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पर मैंने मक्के अच्छे से छिल लिए थे, दाने निकाल लिए हैं यहाँ पे। अब हम इसे को मिक्सी में पीस लेंगे, एकदम महीन पेस्ट बना के तैयार कर लेंगे। आप चाहें तो यहाँ पर अदरक का टुकड़ा और हरी मिर्ची भी इसी के साथ ही पीस सकते हैं। तो इसमें मैं अच्छे से इसको पीस लूँगी और इसमें मैं कटा हुआ प्याज भी डालने वाली हूँ, थोड़ा सा हरा धनिया। तो यहाँ पर मैंने प्याज भी काट के रखा हुआ है, तो वो भी मैं इसमें मिक्स करूँगी। हरा धनिया भी मैंने यहाँ पे काट के रखा था, वो भी मिक्स कर लिया है। तो इसकी एकदम ना सॉफ्ट और कुरकुरी पकौड़ियाँ बनती हैं, गर्मा गर्म आप खाइएगा। तो उसके बाद इसमें मसाले ऐड करेंगे। मसाले मैंने बेसिक मसाले ही ऐड किए हैं, हल्दी, लाल मिर्ची का पाउडर, धनिया पाउडर और जीरा पाउडर, हल्का सा गरम मसाला पाउडर और स्वाद अनुसार नमक। आप चाहें तो यहाँ पर थोड़ा सा, अगर आपको खट्टा पसंद हो तो अमचूर भी यूज कर सकते हैं। अब हम इसके बनाएंगे पकौड़ियाँ। तो तेल गरम हो चुका है, सबको मिक्स कर लेते हैं एक बार। तो नमक लास्ट में डालिएगा, जिससे कि ये पानी बिल्कुल भी ना छोड़े। अगर आपको इसमें और भी कुछ मिलाना हो तो आप मिला सकते हैं। और ये काफ़ी कुरकुरी बनती हैं। तो इस तरह मैं बड़े का शेप दे रही हूँ, जैसे बड़े नहीं बनाते उसी तरह का, जिससे कि ये ना एकदम अंदर तक पकें। इसलिए मोटा मोटा डालेंगे तो उतना पकेंगे नहीं, और इस तरह से बनाएंगे चपटे चपटे तो ये एकदम कुरकुरे बनते हैं। इसलिए मैं इस तरीके से बना रही हूँ। और तेल गर्म हो चुका है, तो हमें धीमी आँच पर इसको पकाना है। और धीमी आँच पर ये कुरकुरे भी बनेंगे और ज़्यादा तेल भी नहीं लेंगे, नहीं तो क्या होता है बहुत ज़्यादा तेल ले लेते हैं। तो आँच मैंने हल्का कर लिया है, पहले अच्छे से गर्म कर लिया था, उसके बाद कम कर लिया है, जिससे कि अंदर तक सिकें। तो एक साथ 4 से 5 या 5 से 6 हम डाल देंगे। और जब ये हो जाते हैं ना तो खुद ही ऊपर आ जाते हैं। उसके बाद ही आप इसको पलटिएगा। तो देखिए जो हो रहे हैं ना, वो अलग ही कलर चेंज होता जा रहा है और ऊपर को आ रहे हैं। आप लोग तो वैसे भी मक्के सभी लोग खाते रहते हैं, पर इस तरह से अगर आप बना के खाते हैं तो इस टाइम पे काफ़ी अच्छे लगते हैं। और यहाँ पे तो बरसात होती है रात को और काफ़ी अच्छा मौसम हो चुका है, बिल्कुल ऐसा लग ही नहीं रहा है कि गर्मी का मौसम आया है। तो यहाँ पे देखिए कोई हो चुके हैं, कोई होने वाले हैं। तो जो हो चुके हैं उनको आप यहाँ पर निकाल भी सकते हैं। तो यहाँ पर मैंने चटनी भी बना रखी है, सुबह ही बनाई चटनी भी। और चटनी मैंने आम, पुदीना और हरा धनिया की बनाई है, वो भी काफ़ी अच्छी बनी है। अभी मैंने निकाली भी नहीं है मिक्सी से। तो यहाँ पर प्लेट में मैंने निकाल लिए हैं और थोड़े से बन जाएंगे, उनको भी निकाल लूँगी। और मुझे अपने बगल वालों की प्लेट भी लौटानी है, तो मैंने सोचा कि कुछ बना के ही लौटाऊँ। तो उनको थोड़ा सा दे देते हैं, उनको भी अच्छे लगेंगे ये कुरकुरे से मक्के के पकौड़ियाँ। और मैंने थोड़ा सा ना ये रख दिया है, जिसमें गर्मा गर्म खाना होगा